बच्चों, क्या आप जानते हो जानवर कितने मजेदार होते हैं? आज हम सीखेंगे 25 एनिमल्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। चलो शुरू करते हैं हमारी सुपर एनिमल जर्नी। प्यारे बच्चों, देखो यह है डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। कुत्ता हमारा वफादार दोस्त होता है। देखो बच्चों, ये है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्ली चूहे पकड़ती है। प्यारे बच्चों, देखो ये है काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। गाय हमें दूध देती है। देखो बच्चों, ये है बफलो। बफलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। भैंस भी दूध देती है। प्यारे बच्चों, देखो ये है गोट। गोट को हिंदी में बकरी कहते हैं। बकरी घास खाती है। देखो बच्चों, यह है शीप। शीप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। भेड़ से ऊन मिलती है। प्यारे बच्चों, देखो ये है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। घोड़ा तेज दौड़ सकता है। देखो बच्चों, ये है कैमल। कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। ऊंट रेगिस्तान में रहता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। हाथी बहुत बड़ा जानवर होता है। देखो बच्चों, यह है लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। शेर जंगल का राजा कहलाता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। बाघ बहुत ताकतवर जानवर है। देखो बच्चों, यह है लियोपर्ड। लियोपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। तेंदुआ पेड़ों पर चढ़ सकता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है बेयर। बेयर को हिंदी में भालू कहते हैं। भालू जंगल में रहता है। देखो बच्चों, यह है मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। बंदर पेड़ों पर कूदता है। प्यारे बच्चों, देखो यह है डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। हिरण तेज दौड़ सकता है। देखो बच्चों, यह है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। लोमड़ी चालाक जानवर मानी जाती है। प्यारे बच्चों, देखो यह है वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। भेड़िया झुंड में रहता है। देखो बच्चों, यह है जीब्रा। जीब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं। जेब्रा के शरीर पर धारियां होती है। प्यारे बच्चों, देखो यह है जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। जिराफ की गर्दन बहुत लंबी होती है। देखो बच्चों, ये है कैंगरू। कैंगरू को हिंदी में कंगारू कहते हैं। कंगारू अपनी थैली में बच्चे को रखता है। प्यारे बच्चों, देखो ये है पंडा। पैंडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। पांडा बांस खाना पसंद करता है। देखो बच्चों, यह है हिपोपोटामस। हिपोपोटामस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। ये ज्यादातर समय पानी में रहता है। प्यारे बच्चों, देखो ये है राइनोसेरोस। राइनोसेरोस को हिंदी में गैंडा कहते हैं। गैंडे की नाक पर सींग होता है। देखो बच्चों, ये है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। मगरमच्छ पानी और जमीन दोनों पर रहता है। प्यारे बच्चों, अंत में देखो ये है डॉल्फिन। डॉल्फिन को हिंदी में डॉल्फिन कहते हैं। डॉल्फिन बहुत समझदार जानवर होती है और पानी में रहती है। वाह बच्चों, आपने आज 25 जानवरों के नाम सीख लिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो।